एक बाग में एक कबूतर और तोता रहते थे। एक दिन तोते ने पेड़ से मीठा आम गिरते देखा। वो बोला, कबूतर भाई देखो कितना मीठा फल है। कबूतर बोला, हम बांट कर खाएंगे। दोनों ने आम को चोंच से काटा और साथ में खा लिया। तोते ने कहा, फल अकेले खाने से स्वाद कम होता है, लेकिन बांट कर खाने से दिल खुश हो जाता है। कबूतर मुस्कुराया, सच्ची दोस्ती का स्वाद भी मीठे फल जैसा होता है।